नहीं थी ना पहले लाल वाला। ये देखिए जी घर का मेन गेट है, और ये देखो घर के बाहर जो उधर पीपल था जो गिर गया, ये घर के आगे से सारी सड़क टूट गई, ये सारी सड़क बह गई, डलवाई हुई भर्ती भी सारी बह गई है। अब निकलना ही मुश्किल हो रहा है त्यागी जी। एक मिनट, ये देखिए घर की दीवार के साथ सारा सटा हुआ है। ये पिलर, बस पिलर के कारण ही बचा हुआ है हल्का सा, नहीं तो ये भी जा रहा है। ये गटर देखिए, गटर तो देख, कोई नहीं। ये है गटरों की हाल, ये देखिए। और इधर से सारा पानी जितनी खतूरिया कॉलोनी, व्यास कॉलोनी का इधर आता है सर। ये देखिए जी, ये घर के आगे सारे जो सड़क जो है सारी टूट चुकी है, आने जाने में भी बड़ी बाधा आ रही है। बारिश का पानी और गटरों का पानी सारा इधर ही आता है। ये देखिए घर के बाहर जो पीपल का पेड़ था ये गिर चुका है, मुश्किल से दीवार बची है।